क्या आपने कभी सोचा है कि उंगलियों की जोड़ों से टक जैसी आवाज क्यों आती है? क्या ये हड्डियां आपस में टकरा रही हैं या कुछ और चल रहा है अंदर? असल में जब आप अपनी उंगलियां स्ट्रेच करते हैं या खींचते हैं तो जोड़ों के अंदर मौजूद सिनोवियल फ्लूइड में एक गैप बनता है। इस गैप में गैस बुलबुले तेजी से बनते और फूटते हैं। इन्हीं बुलबुलों के फटने की आवाज होती है जिसे हम नकल क्रैक कहते हैं। और नहीं, उंगलियां चटकाने से गठिया नहीं होता। ये एक मिथ है। साइंस ने प्रूव किया है कि ये आमतौर पर सुरक्षित है। तो अगली बार जब आप उंगलियां चटकाएं, डरिए मत। बस ध्यान रखें, बार बार जरूरत से ज्यादा न करें। ऐसे ही अजीब फैक्ट्स के लिए फैक्ट अनमास्क्ड को फॉलो करना मत भूलिए।